से। दिन में सोने से भी कई बार ऐसा हो जाता है, दिन में कई बार हम सोते हैं उठते हैं जब ऐसा लगता है खांसी सी हो रही है। छत्रज कास अति व्यवाय अधिक रास्ता चलने से काफ़ी लंबी दूर तक हम चले जा रहे हैं, उसकी वजह से भी होता है। अधिक शक्तिशाली चीज़ों को वजनदार चीज़ों को उठाने की वजह से भी होता है। क्षयज कास के निदान देखे जाए तो विषम तथा असात्म भोजन करने की वजह से, अति व्यवहार की वजह से, रुक्ष शरीर, घृत वस्तुओं की सर्दी की वजह से और सीजनल जो हो जाता है उसकी वजह से भी जो है क्षयज कास हमें होता है। इसकी अगर हम संप्राप्ति की बात करें तो निदानों का अति सेवन करने की वजह से वात प्रकोप होता है, रसदुष्टि होती है, कफ की उत्पत्ति होती है, कफ स्तीवन होता है और आर्द्र कफ जो है इसमें होता है, सकफ जिसमें कहा जाता है। अगर हम ड्राई कफ के संप्राप्ति देखें तो इसमें वात प्रकोप हुआ, प्राणवायु की दुष्टि होती है, प्राणवायु का उदान वायुगत होना होता है, प्राणवा स्रोतस में वेगवत गमन होता है, जिसकी वजह से कांस्य पात्र में पीटने जैसी मारने जैसी ध्वनि जो है खांसी में आती है। संप्राप्ति घटक की अगर हम बात करें तो दोष जो है इसमें वात और कफ होते हैं, दोष जो है स्वर रस होता है और अन्न स्रोतस जो है इसमें रसवा स्रोतस, प्राणवा स्रोतस दृष्टि होती है, अन्नवा स्रोतस भी दृष्टि होती है, संग जो है स्रोतोष्टि संग लक्षण होता है इसका। अधिष्ठान इसका जो है प्राणवा स्रोतस, उदर प्रदेश कंठ जो है इसका अधिष्ठान होता है। आम पक्वासगत भी पक्वासत जो है व्याधि मानी जाती है, स्वभाव इसका आशुकारी होता है। साध्यता असाध्यता की बात करें तो जो नवीन कास होता है वो साध्य होता है और जो जीर्ण कास होता है वो कृत साध्य होता है। अग्नि मंद दृष्टि से देखा जाए तो अग्नि मंद जो है इसमें हो जाती है। इसको अगर हम मॉडर्न साइंस के अनुसार देखें तो कफ जो है कई सारी डिसीज़ में हमें मिल जाता है। फीवर जब होता है, कई बार चेस्ट इन्फेक्शन होता है, तब भी हमें जो है कफ मिल जाता है। साथ में स्पुटम भी वगैरह आता है इसमें। राज्यक्षमा जो एक ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी होती है राज्यक्षमा, उसमें भी जो है हमें कफ जो देखने को मिलता है। पर राज्यक्षमा के जो मुख्य सिम्टम्स होते हैं हमें वेट का लॉस होना, भूख न लगना, खांसी बराबर रहना, हल्का हल्का फीवर बना रहना, ये सब लक्षण मिलते हैं। और इसकी हम लाइन ऑफ ट्रीटमेंट की बात करें आयुर्वेद चिकित्सा सूत्र के द्वारा तो शमन औषधि है, शमन चिकित्सा करते हैं हम इसमें, कंजर्वेटिव मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं। कई सारे ड्रग आते हैं, दोषों के अनुसार जो है हमें चिकित्सा करनी चाहिए इसमें। कॉमन चिकित्सा की अगर मैं बात करूँ तो कंटकारी घृत है, पिपल्यादि घृत है, यूषणादि घृत है, कई सारी ऐसी चीज़ मिल जाती हैं। बाकी स्टीम जो है बहुत ज़रूरी होती है। सबसे जो मेन इसमें चिकित्सा का है वो निदान परिवर्जन है। जिस कारण से खांसी हो रही है उसे हमें दूर करें तो खांसी जो है स्वतः ही धीरे धीरे सही हो जाती है। जो सीजनल कफ होते हैं वो ठीक होने लगती हैं सीजन के हिसाब से ही, परंतु हमें उसकी चिकित्सा करना भी अनिवार्य होता है, क्योंकि अगर उसकी चिकित्सा नहीं करेंगे तो वो बढ़ जाएगी। इसलिए जो है समय पर आयुर्वेदिक सलाह लेते रहें, स्वस्थ रहें, आयुर्वेद अपनाएं। धन्यवाद।